तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme Narzo 60X 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा, इसको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और दो इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, जिसकी वजह से आप Realme Narzo 60X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme Narzo 60X 5G का फ़ोन यूज करते हैं और उसके आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एक सेटिंग का नाम सर्च करना है, मोनो ऑडियो। आपको मोनो ऑडियो लिख के ओके कर देना है। यह सेटिंग एसेबिलिटी में होता है। यहाँ पर आने के बाद यह सेटिंग ऑफ होता है मोनो ऑडियो। इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। इस सेटिंग को आप ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको कर देना है। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको वाइट डिवाइस पर क्लिक करना है। अब आपको वर्जन पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होता है। अब आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। यहाँ पर आने के बाद नीचे देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो गया है। अब आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग डिसेबल होता है तो इसको ऑन कर देना है। यह आपके Realme Narzo 60X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। जब आपका साउंड स्लो हो जाता है या आपका स्पीकर फट जाता है तो इस सेटिंग को आप ऑन कर देंगे तो आपका ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, ये 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। और यदि आप Realme Narzo 60X 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। और अच्छे इसके कवर बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।